Hello guys, welcome back to my YouTube channel. This is Aditya Chudji and you're watching APC Motovlog. So friends, अभी हम लोग जा रहे हैं ये टायर चेंज करने के लिए बेनेली 302R का। बहुत सारे प्रॉब्लम्स आए हैं बेनेली 302R में। सो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग दोनों फ्रंट एंड रेयर टायर चेंज करने वाले हैं। तो मिचेलिन रोड 5 ये टायर डाल रहे हैं। सो हम जा रहे हैं गोरेगांव, रवि भाई का जो शॉप है क्विक फिक्स ऑटो करके जाना जाता है, सो विच इज़ इन गोरेगांव। तो वहाँ पे जाके आपको पूरा डिटेल्स देते हैं कि क्या टायर कैसे डालेंगे। क्विक फिक्स ऑटो करके यहाँ पे है नीचे, ये ब्रिज के नीचे। ओके, सो ये देखिए ये क्विक फिक्स ऑटो है। हम लोग आ गए रवि भाई के यहाँ पे। फिर रवि भाई भी है अंदर। तो ये अपनी बाइक नीचे खड़ी है अभी, रवि भाई भी है अंदर। ये तो अभी पीछे का पेडॉक लग गया है, आगे का भी पेडॉक लगा रहा है अभी। तो सभी फ्रंट पेडॉक भी लग गया है। तो कितने पंक्चर्स लगे? 1 2, ये तो सबसे बड़ा पंक्चर है। ये 3 4, भाई तो पीछे का टायर अभी निकल गया है और देखते हैं अभी कि कैसे इंस्टॉल होता है। सो दिस आर द प्रोफेशनल पीपल। ये अपना जो स्टॉक टायर था जो कि बेनेली के साथ आया है वो मेटलिनर M5 है और अब हम मिचेलिन रोड 5 डाल रहे हैं। नाउ वी आर चेंजिंग द वॉल एज वेल, बिकॉज ये भी मस्ट है। ऑलमोस्ट 5 साल हो गए गाड़ी को, तो वी हैवंट चेंज द टायर्स। तो उसके साथ वॉल भी चेंज करेंगे। एंड दिस इज़ द कंडीशन ऑफ द टायर। सो क्योंकि ये पंक्चर देखिए अंदर कितना गंदा वाला पंक्चर बना हुआ है। दिस इज़ द फर्स्ट पंक्चर, द सेकेंड वन, थर्ड वन, फोर्थ। सो भी नया वॉल लग गया है यहाँ पे। दिस रेयर टायर कॉस्टेड मी अराउंड 10,500। और ये जो टायर है मिचेलिन रोड 5 कहीं पे भी अवेलेबल नहीं है, क्योंकि इसके जो इम्पोर्ट्स है पूरी तरीके से बंद हो गए हैं इंडिया में। अगर मैं एक साइज़ बड़ा डालता तो इट वुड हैव कॉस्टेड मी अराउंड 15,600 फॉर रेयर टायर। तो अभी हम बिल बैलेंसिंग कर रहे हैं रेयर टायर का। एंड दोनों साइड्स अभी वेट लगा रहे। ये वेट्स गिरता नहीं है ना? हाँ हाँ हाँ। सो ये पीछे का टायर अभी डाल दिया है। सो दिस इज 150 60 70। सो दिस इज फॉर वेट एंड ड्राई ग्रिप लोड। आगे का भी टायर उतर गया है, देखते हैं। ये कंडीशन है, आप देख सकते हो बीच में। अरे वो क्या है ना, पेडॉक स्टार्ट पे खड़ा रहेगा तो आगे के टायर पे प्रेशर ज़्यादा आता है। एक अच्छा ये टायर में पंक्चर नहीं निकला कभी। टायर खत्म हो गया। हाँ खत्म है। सो भी हम फ्रंट टायर में भी वॉल लगा रहे हैं एंड दिस कॉस्टेड मी अराउंड 236 रुपीज़।
ऑल डन एंड वी आर अबाउट टू लीव। अभी पेमेंट करते हैं, निकलते हैं। सो नया टायर डाल दिया अभी। और जो रवि भाई है ना, मतलब बहुत अच्छा सजेशन देते हैं और बहुत नॉलेजेबल पर्सन है वो। सो रेयर टायर का कॉस्ट 10,500 एंड फ्रंट टायर का कॉस्ट 9,500 हुआ है। सो एक वॉल 236 का पड़ा है, दोनों टायर्स में हम लोग ने चेंज करवाया है एंड 700 दोनों टायर का बैलेंसिंग का है। गाइस वी आर डन हियर। हम लोग अभी ये क्विक फिक्स से निकल रहे एंड ये अभी दोनों टायर्स हमने डाल दिए। सो देखते हैं कि कैसे लग रहा है न्यू टायर डालने के बाद का फीलिंग। गाड़ी थोड़ी हाइट लग रही है, ऐसा लगे कि हाइट बढ़ गया थोड़ा गाड़ी का। सो गाइस ब्रेकिंग एंड ऑल बहुत सही है। सो वेट पे तो शॉली ट्राई नहीं कर सकते। ये वो ड्राई एरिया जो है अभी, जैसे आप देख सकते हो, द ब्रेकिंग इज़ टू गुड। गाड़ी अपनी 6,310 किलोमीटर चली हुई है। सो गाइस वी आर डन फॉर द डे, टायर्ड ऑलमोस्ट। मुलुंड से गोरेगांव, गोरेगांव से वापस मुलुंड। सो थक गए। सो आपको वीडियो कैसा लगा है प्लीज़ डू कमेंट इन द कमेंट बॉक्स एंड लाइक करना मत भूलिए। एंड ऑल्सो अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऑल्सो प्लीज़ डू सब्सक्राइब एंड ज़्यादा से ज़्यादा आप ये वीडियो शेयर कीजिए। थैंक यू, बाय।